तो गाइस सबसे पहले आप ये वाला साउंड इफेक्ट सुनिए एंड गाइस आप सेकंड साउंड इफेक्ट सुनिए एंड गाइस आप थर्ड इफेक्ट सुनिए। तो गाइस आज की इस वीडियो का टॉपिक रहने वाला है कि अपनी वीडियो के लिए साउंड इफेक्ट कहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं एनी फॉर विदाउट कॉपीराइट, एनी फॉर विदाउट किसी रीज़न के। चलिए गाइस चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है प्लीज़ वो लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें। चलिए गाइस चलते हैं फटाफट से मोबाइल की स्क्रीन के ऊपर। तो गाइस आप लोगों को आ जाना है अपनी मोबाइल की स्क्रीन के ऊपर। गाइस यहाँ पर आप लोगों को मिल जाएगा क्रोम एंड गूगल। गाइस जो भी हो आप ले सकते हैं। गाइस मैंने ले लिया है क्रोम। गाइस आप लोगों को क्रोम पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर आप लोगों को सर्च कर लेना है माइन स्टैंड्स। तो गाइस मैंने यहाँ पर टाइप कर लिया। गाइस टाइप करके आप लोगों को कर देना है सर्च। सर्च करने के बाद गाइस यहाँ पर एक फर्स्ट वाली वेबसाइट आ जाएगी, आप लोगों को इसके ऊपर क्लिक कर देना है। एंड क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर कितने सारे साउंड मीम्स आ चुके हैं गाइस। तो गाइस आप सेकंड वाला सुनिए। तो गाइस देख सकते हैं यहाँ पर बहुत सारे साउंड इफेक्ट आपको मिल जाएंगे। तो गाइस आप लोगों को इसको डाउनलोड करने के लिए यहाँ पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर ऑप्शन आ जाएगा डाउनलोड MP3। तो गाइस आप लोगों को इसके ऊपर क्लिक करके गाइस यहाँ पर फाइल का ऑप्शन सेलेक्ट करके इसके ऊपर आप लोगों को सेव कर लेना है। एंड सेव करने के बाद गाइस हम कोई दूसरा साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर रहे हैं। तो गाइस एक साउंड इफेक्ट ये वाला ले लिया। गाइस यहाँ पर ऑप्शन आ जाएगा डाउनलोड MP3। तो गाइस आप लोगों को इसके ऊपर क्लिक करके एंड सेव कर देना है गाइस। तो गाइस देख सकते हैं गाइस हमारा साउंड इफेक्ट डाउनलोड हो चुके हैं मोबाइल के अंदर। गाइस अब मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आप अपनी वीडियो में साउंड इफेक्ट यूज़ कैसे कर सकते हैं। तो गाइस आप लोगों को चले आना है अपनी एडिटर ऐप पे। गाइस जो भी आप यूज़ करते हो VN या कैपकट। गाइस मैं यहाँ पर यूज़ कर रहा हूँ कैपकट। तो गाइस मैंने यहाँ पर कैपकट सेलेक्ट कर लिया एंड कैपकट सेलेक्ट करने के बाद गाइस यहाँ पर ऑप्शन आ जाएगा न्यू वीडियो। आप लोगों को इसके ऊपर क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर आप लोगों को वीडियो सेलेक्ट कर लेनी है। गाइस यहाँ पर मैंने एक वीडियो सेलेक्ट कर लिया अपनी। गाइस यहाँ पर फिर गाइस आप लोगों को चले जाना है ऑडियो को ऊपर। गाइस ये नीचे ऑप्शन दिख जाएगा, इसके ऊपर क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर दिख जाएगा साउंड्स। गाइस आप लोगों को इसके ऊपर क्लिक कर लेना है। एंड क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर एक सेकंड में ऑप्शन दिखेगा गाइस ऑडियो फ्रॉम वीडियो। वो सॉरी गाइस आप लोगों को यहाँ पर एक ऑप्शन दिख जाएगा गाइस आई डिवाइस का। गाइस यहाँ पर आप लोगों को ऊपर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर देख सकते हैं गाइस यहाँ पर हमारा साउंड इफेक्ट आ चुका है। देख सकते हैं गाइस यहाँ पर हमारा साउंड इफेक्ट आ चुका है। देख सकते हैं गाइस यहाँ पर मेरे साउंड इफेक्ट ये पड़े हुए। गाइस आप लोगों को यहाँ पर सिलेक्ट करके एंड ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद गाइस यहाँ पर आप लोगों को प्लस वाला ऑप्शन दिखेगा, इसके ऊपर आप लोगों को क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद गाइस देख सकते हैं गाइस यहाँ पर हमारे साउंड इफेक्ट आ चुके हैं। देख सकते हैं यहाँ पर हमारी वीडियो में साउंड इफेक्ट लग चुका है विदाउट कॉपीराइट, विदाउट किसी रीजन के। तो गाइस आप अपने ब्लॉग या आप अपने शॉर्ट्स की वीडियोस के लिए गाइस यहाँ से आप साउंड इफेक्ट्स डाउनलोड कर सकते हैं गाइस। तो गाइस आज की इस वीडियो में बस इतना ही था। मिलते हैं ऐसे नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए जय हिंद जय भारत। अगर आपका कोई कमेंट या आपको कोई क्वेश्चन हो तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, तुम्हारा भाई ज़रूर बताएगा। मिलते हैं ऐसी नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए जय हिंद जय भारत।